दोस्तों, सबसे पहले तो भगवान शिव के 11वें रुद्र अवतार हनुमान जी को मेरा सत सत प्रणाम। दोस्तों, संकट मोचन हनुमान जी आज भी इस धरती पर साक्षात रूप में विराजमान है। समय आने पर हमेशा वे अपने भक्तों को किसी न किसी रूप में दर्शन देने चले आते हैं। पौराणिक मान्यताओं में बजरंगबली को कलयुग का प्रत्यक्ष देवता कहा गया है। मान्यता है कि हनुमान जी आज भी अजर अमर हैं और उनको यह आशीर्वाद साक्षात माता सीता से मिला था। उन्हें यह वरदान मिला था कि वे कलयुग में अजर अमर रहकर जो भी भक्त उन्हें सच्ची श्रद्धा से याद करेगा, उसके हर संकट हरने के लिए हनुमान जी आ जाएंगे। और दोस्तों, कहा जाता है कि आज भी हनुमान जी धरती पर विचरण कर रहे हैं। और आज हम आपको बताने जा रहे हैं हनुमान जी के एक अद्भुत चमत्कार के बारे में। आखिर ऐसा क्या हुआ जब स्वयं हनुमान जी ने अपने भक्त को सपने में आकर कहा कि मुझे यहाँ से बाहर निकालो। फिर अचानक से सपने वाली जगह से जो निकला उसे देखकर सभी लोग हैरान हो गए। तो चलिए दोस्तों, जानते हैं इस हैरान कर देने वाली चमत्कारी हनुमान जी की घटना। उससे पहले दोस्तों, आप दिल से कमेंट बॉक्स में जय बजरंगबली अवश्य लिखें। हनुमान जी आपकी हर बाधा दूर कर देंगे। दरअसल दोस्तों, कानपुर के शहर से 55 किलोमीटर दूर पवन सुत नाम का प्राचीन हनुमान मंदिर है। यह बहुत ही साल पुराना मंदिर है, लगभग सैकड़ों साल माना जाता है। यह मंदिर मुस्लिम आबादी क्षेत्र में बना है। इस मंदिर का इतना अधिक महत्व है कि आसपास के जनपदों से भक्त दर्शन के लिए यहाँ आते हैं। संकट मोचन की प्रतिमा के दर्शन मात्र से ही माना जाता है लोगों के सभी दुख दर्द दूर हो जाते हैं और समस्त मनोकामनाएं पूरी हो जाती हैं। दोस्तों, घाटमपुर तहसील स्थित जहांगीराबाद में सैकड़ों साल पुराना पवन सुत हनुमान मंदिर है। इस मंदिर का इतिहास बहुत पुराना है। जहांगीराबाद में रहने वाले राम जी शुक्ला को एक रात हनुमान जी का अद्भुत सपना आया। उसमें हनुमान जी सपने में उनसे बोलते हैं, मुझे खुदाई करके बाहर निकालो, मुझे खुदाई करके बाहर निकालो। और शुक्ला जी एकदम रात को उठ खड़े होते हैं और उस समय भी उन्हें केवल उस सपने की याद आती है, परंतु वे सोचते हैं यह मात्र एक सपना है। परंतु अगली रात फिर से वही सपना आता है और बार बार हनुमान जी उनके सामने आकर खड़े हो जाते हैं। इस बार उन्हें ऐसा लगता है कि मानो सच में हनुमान जी उनसे कुछ कह रहे हैं। और अपने सपने वाले स्थान को खोजते खोजते वो उस जगह पहुंच जाते हैं जो उन्होंने सपने में देखा था और फिर उस स्थान की खुदाई करना आरंभ कर देते हैं। और उस खुदाई में बजरंग बली की एक अत्यंत प्राचीन प्रतिमा निकलती है। साथ ही एक प्राचीन चमकने वाला हनुमान जी का गदा भी उस खुदाई से बरामद होता है। वहां खड़े सभी लोग यह देखकर हैरान हो जाते हैं कि आखिर सपने वाली बात सच कैसे हो सकती है। कैसे सपने में बताई गई जगह से हनुमान जी की प्रतिमा बरामद हो सकती है। इसके बाद तो दोस्तों, वहां पर हनुमान जी के भक्तों का तांता लग गया और दूध इत्यादि से हनुमान जी की मूर्ति का स्नान कराया गया और उन्हें भव्य श्रृंगार किया गया। जिस स्थान पर प्रतिमा निकली थी उसी स्थान पर मूर्ति की स्थापना कराई गई थी। वहाँ के लोगों का कहना है कि इस मंदिर के दर्शन मात्र से भी सभी दुख दूर हो जाते हैं। और इस मंदिर में जैसे ही आप प्रवेश करते हो और हनुमान जी की उस प्रतिमा को देखते हो तो एक अजीब सी शक्ति का एहसास आप अपने आप में महसूस कर सकते हो। माना जाता है कि मूर्ति के दर्शन मात्र से ही भक्तों के दुख दर्द और परेशानियां चले जाती हैं। हनुमान जी उनकी सभी परेशानियों को हर लेते हैं। इसलिए इस चमत्कारी मंदिर में हर दिन भक्तों की भीड़ लगी रहती है।
खासकर मंगलवार के दिन इन हनुमान जी के दर्शन हो जाए तो भक्तों के भाग्य सुधर जाते हैं। दोस्तों, आप भी इस मंदिर में जरूर एक बार दर्शन के लिए जाएं और कमेंट बॉक्स में सच्ची श्रद्धा से जय बजरंगबली लिखना न भूलें।